बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बहुत मज़ेदार सा शवारमा की रेसिपी बता रही हूँ जो सबको ही बहुत पसंद होता है। इसके लिए मैंने लिया आधा किलो मैदा, आधा किलो ये स्ट्रिप्स में कटी हुई चिकन ली है, और ये सब्जियाँ ली हैं मैंने खीरा, गाजर और बंद गोभी और ये लिए। और इसके लिए मैंने लिया है काली मिर्च का पाउडर, धनिया ये गरम मसाले का पाउडर, ज़ीरा पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक और सिरका लिया है, और इसका एक साशे लिया है, और पिसी हुई मिर्चें ली हैं। सबसे पहले मैं इस नीम गर्म पानी में 1 कप नीम गर्म पानी लिया, जिससे मैं पीटा ब्रेड के लिए इसका डो बनाऊंगी। इसके लिए मैंने 1 चम्मच पिसी हुई चीनी ली है और नमक लिया है, और इसको मिक्स करके दोनों चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स करूँगी चमचे से, गर्म पानी को और नमक और चीनी को और ईस्ट को, और सबको मिला के रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। और इसकी जो सब्जियां हैं सैलेड बनाने के लिए मैंने ली है खीरा है, बंद गोभी है, शिमला मिर्च है, गाजर है। आप जिस तरह से भी खाना चाहें जो भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। इसमें मैंने आधा प्याली की पानी लिया और सिरका लिया 1 कप और नमक डाला है, और इसको मैं रख दूँगी बना के। जितनी देर हम रखेंगे अच्छी सब्ज़ियाँ नरम हो जाती हैं, नरम नरम सी बनती हैं। इन्हें लंबाई में इन्हें भी काटेंगे हम, यानी स्ट्रिप्स कर देंगे बारीक बारीक इनकी सब्जियों की। और रूम टेम्परेचर में ही रख देंगे सब चीज़ों को। सबसे पहले मैंने जो चिकन लिया इसमें स्ट्रिप्स जो ली है, इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला, नमक डाला 1 चमचा, अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, गरम मसाला पाउडर, ज़ीरा पाउडर, पिसी हुई लाल मिर्च का 1 बड़ा चमचा, और इसमें सबसे आखिर में हम सिरका शामिल कर देंगे 1 बड़ा चमचा, और इसे रख देंगे हम तकरीबन आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए। और हमारी डो भी आधे घंटे में ही हो जाएगी जो पीटा ब्रेड की है। रूम टेम्परेचर पे ही रखेंगे दोनों चीज़ों को। अब ये देखें, मैंने जो आधा किलो मैदा लिया है उसमें पहले मैंने ऑयल शामिल करूँगी थोड़ा सा, 2 चमचे, और फिर जो पानी में मैंने ईस्ट भिगोई थी और चीनी और नमक उसका जो मिक्सचर है उससे मैं आटा गूँध लूँगी। पीटा ब्रेड के लिए बहुत अच्छी और मज़ेदार बनती है, नरम बनती है इससे घर में ज़्यादा। आटे में बीच में पहले होल करके आप ऑयल डाल के मिक्स कर लें ऑयल को अच्छी तरह, और फिर इसको गूँध लें आटे को इसका। प्लीज़ आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग, व्यूज़ तो आते हैं, आप लोग सब्सक्राइब भी किया करें। सब्सक्राइब की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि नई आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहें। आप लोग ये सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, और आप लोग बहुत अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं मुझे। बहुत अच्छी रिमार्क्स आते हैं आप लोगों के, बहुत अच्छे देते हैं मैसेजेस आप लोग। और इंशाल्लाह ये भी मैंने किसी की फरमाइश पे ही बना रही हूँ, और भी चीज़ें बनाऊँगी जो जो जिसने कहा है। अब हम इसको रख देंगे रूम टेम्परेचर पे ही ढक के अच्छी तरह से आधे घंटे के लिए। जितनी देर में हमारी चिकन भी मैंने लिए देखें आधे घंटे में अच्छा तरह राइस हो गया हमारी। हम बनाएंगे ये पीटा ब्रेड, इसकी डो, और इसकी एयर निकाल देंगे 1-2 दफ़ा हम। शवरमा तो सभी को बहुत पसंद होता है, और जब घर में बनाए तो ज़्यादा अच्छा होता है, ज़्यादा हमारी सेहत के लिए अच्छा रहता है वो। आप इसमें जो भी चाहें आप और चीज़ें ऐड कर सकते हैं। होम मेड चीज़ें हमेशा सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होती हैं, बजाय आप बाहर से लेके खाएं। वो आप पता नहीं यहाँ क्या क्या लोग डालते हैं आजकल, क्या क्या हो रहा है। तो ज़्यादा तो मैं कोशिश करती हूँ अपने बच्चों को घर में ही बना के दूँ, चाहे जो भी चीज़ हो, जितनी मुश्किल हो बनाने की कोशिश करनी चाहिए। और प्लीज़ फॉलो किया करें आप लोग रेसिपीज़ को, तो फीडबैक भी किया करें। अब हम इसकी पीटा ब्रेड के लिए अच्छा नॉर्मल साइज़ की लोई लेंगे, पेड़ा बोलते हैं या लोई जो भी बोलते हैं, वो लेके हम आराम से इसको गूँध लेंगे।
नॉर्मल, ना बहुत पतला ना बहुत मोटा होगा, ये नॉर्मल साइज़ में गोल बेल के मैं थोड़े रख लूँगी, 2-3 बनाऊँगी, 3-4 बन जाएंगे हमारे तो इससे। तो ये मैं बना के दिखाऊँगी आपको अभी। और इसके लिए मैंने नॉन स्टिक पैर भी बनाऊँगी इसको। नॉर्मल साइज़ की हम बनाएंगे तो इसकी ये है पीटा ब्रेड। पीटा ब्रेड बाहर भी मिलती है लेकिन वो इतनी अच्छी नहीं होती, इतनी सॉफ्ट नहीं होती है, टूट जाती है। हम बनाएं जब शवरमा बनाने लगते हैं तो अक्सर, इसलिए होममेड इज़ द बेस्ट। जितनी कोशिश हो सके आप लोग होममेड करें इस्तेमाल चीज़ें। अब मैंने वो ना बना के रख दिए उसके, मैंने चिकन बनाऊंगी। दो चमचे ऑयल डाला है हमने सिर्फ छोटे, और ये मैंने चिकन सौते कर रही हूँ। फ्लेम पे करेंगे और फिर थोड़ी देर की हल्की फ्लेम करके ढकना ढक के रख देंगे ताकि गल जाए सही से। हमेशा जब ये मैं बताती हूँ आपको कि इसी के पानी में चिकन मैरिनेशन जो होती है इसी के पानी में गल जाती है चिकन हमेशा, क्योंकि हमने इसको आधे घंटे के लिए रखा था तकरीबन। इसकी चिकन भी बहुत मज़ेदार होती है, बहुत अच्छे मसाले होते हैं घर के। जब भी कोई चीज़ बनाएं आप उसको ध्यान से बनाएं, ध्यान रखेंगे तो हर चीज़ अच्छी बनती है। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें, मुझे बहुत ज़रूरत है सब्सक्राइब की। और वैसे तो आप लोग बहुत अच्छा फीडबैक दे रहे हैं, बहुत अच्छी आप लोग चला रहे हैं, मेरे चैनल को बहुत अच्छा जा रहा है माशाल्लाह से, व्यूज़ तो बहुत अच्छे आ रहे हैं। अब सब्सक्राइब की भी ज़रूरत है और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। ये देखिए मैंने ये भी पीटा ब्रेड को बना लिया था जो मैंने बेल के रखी थी। अब हम इसमें मायोनीज़ जो होती है ये इसको लगा देंगे, स्प्रेड करेंगे। चिकन को रखेंगे। बना दिया उसने भी, वो सेकते हुए लिखा बोला। मायो गार्लिक मैं लगा रही हूँ।
देखें शवरमा तैयार है हमारा, कितना मज़ेदार सा।